जो प्रोसेसर यूज किया हुआ है हमने इसमें i5 13 जनरेशन का प्रोसेसर है F सीरीज का। तो भाई जो बोर्ड यूज किया हुआ है, बोर्ड का जो मॉडल है B760MA वाईफाई है DDR5 का। भाई का जो काम था थोड़ा वो हैवी काम था, उनको जो रैम की रिक्वायरमेंट थी वो ज़्यादा चाहिए थी। भाई का थोड़ा बजट कम था, तब भी उन्होंने अपनी तरफ से 48 GB रैम करी है, जबकि वो कह रहे थे भाई मेरे को 64 GB तक का कम से कम चाहिए। तो रैम जो यूज़ हुई है इसमें 48 GB DDR5 की है, 3 स्टिक लगाई मैंने। स्टोरेज में भाई ने लगाई है 500 GB Gen 4 P3+ क्रूशियल का ब्रांड है ये। और पावर सप्लाई थोड़ा जो कार्ड है भाई का 3060 है गीगाबाइट का, 12 GB का कार्ड है, ओसी एडिशन है। और पावर सप्लाई हमने यूज़ की है 760 वाट की सर्कल की 80+ ब्राउन्स में, ठीक है। और एक कैबिनेट आप देख सकते हो ओवरऑल 4 फैन के साथ है और RGB कलर के साथ है। तो जो भाई पीसी की टोटल कॉस्ट आई है वो आई है 80,000 की। अगर आपको भी ऐसे पीसी चाहिए तो स्क्रीन पे हमारा नंबर आ रहा होगा।